ला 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 ओहो देखो गाइस, यहाँ पे छोटू और मोटू का ट्रैक्टर तो उल्टा हो गया। अरे अरे देखो। अरे भैया एक ट्रैक्टर उल्टा नहीं हुआ, यहाँ पे मिल गया। अरे छोटू और मोटू तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हो? अरे भैया देखो, हम यहाँ पे इस पहाड़ को खुदाई करेंगे और इसके अंदर से जो भी कुछ मिलेगा हम दोनों आपस में बांट लूंगा। अरे भाई देखो, पहाड़ तो बहुत बढ़िया है, लेकिन छोटू और मोटू तुम दोनों यहाँ पे पहाड़ को खुदाई कैसे करोगे? अरे भैया मेरे पास तो जेसीबी है। अरे देखो, जेसीबी आ गया, छोटू का जेसीबी आ गया। उसके बाद हम यहाँ पे खुदाई करने वाले हैं भैया। हाँ कोई बात नहीं। अरे भैया ये देखो मेरा डंपर आ गया। अरे देखो गाइस, यहाँ पे मोटू का डंपर तो आ गया, लेकिन डंपर कहाँ जा रहा है? अरे भैया देखो डंपर को सबसे पहले साइड में कर दिया और यहाँ पे लगा दिया। अरे कोई बात नहीं मोटू भाई, यहाँ पे देखो छोटू और मोटू का जेसीबी आ गया। उसके बाद यहाँ पे पहाड़ को खुदाई करने वाले। और छोटू तुम यहाँ पे बैठो मोटू के साइड में। हाँ भैया कोई बात नहीं, आप जल्दी जेसीबी को लेकर खुदाई करना स्टार्ट कर दो। अरे कोई बात नहीं, देखो गाइस यहाँ पे हम छोटू का जेसीबी को लेकर खुदाई करना स्टार्ट कर देता है और इस पहाड़ के अंदर से जो भी मिट्टी होगा हम मोटू का डंपर ट्रॉली पे लोडिंग कर देता है। अरे देखो गाइस यहाँ पे लोडिंग करना स्टार्ट कर दिया। बहुत बड़े गाइस, ये देखो यहाँ पे देखो जेसीबी कैसे खुदाई कर रहा है। उसके बाद डंपर ट्रॉली पे लोडिंग कर रहा है। वाओ ये देखो गाइस, बहुत बड़े गाइस, ये देखो। अरे अरे देखो, अरे छोटू और मोटू देखो, यहाँ पे लगता है कोई गड्डी मिल गया। अरे भैया कौन सा वाला गड्डी मिल गया, मुझे दिखाओ दिखाओ। हाँ छोटू और मोटू देखो, यहाँ पे लगता है ग्रीन एंड ऑरेंज कलर का कोई गड्डी मिल गया। अरे इस पहाड़ के अंदर से कौन गड्डी छुपा कर चला गया? अरे देखो, वाह सबसे पहले गड्डी को यहाँ पे चला कर देखता है। अरे अरे बहुत बड़े गाइस, ये देखो ये तो सच में चल रहा है। वाह कितना प्यारी है गड्डी। अरे भैया ये गड्डी मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे नहीं नहीं मुझे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे देखो छोटू और मोटू आपस में दोनों इस गड्डी को लेकर झगड़ा कर रहे हो। सबसे पहले ए लो मोटू, तुम गड्डी को रख लो। अरे थैंक यू भैया थैंक यू। अरे भैया मोटू भैया को क्यों दे दिया गड्डी, ये गड्डी मुझे दे दो। अरे छोटू अब चिंता मत करो, यहाँ पे तो हम खुदाई करना स्टार्ट कर दिया और जो भी कुछ मिलेगा सबसे पहले मैं तुमको दूंगा, इसीलिए हम खुदाई करना स्टार्ट कर दिया। अरे कोई बात नहीं भैया, आप जल्दी खुदाई करो और देखो क्या मिलता है। हाँ छोटू अब चिंता मत करो, यहाँ पे हम खुदाई करना स्टार्ट कर दिया और देखो जो भी कुछ मिलेगा तुम दोनों को आपस में बांट दूंगा। और देखो गाइस यहाँ पे जेसीबी को लेकर खुदाई करना स्टार्ट कर दिया और लगता है यहाँ पे ड्रम्पर फुल लोडिंग कंप्लीट हो गया। तो सबसे पहले क्या करने वाले, यहाँ पे डंपर को हम लेकर जाएंगे। अरे मोटू भाई सबसे पहले तुम्हारा डंपर को लेकर जाओ। अरे भैया जा रहा है डंपर। अरे देखो मोटू का तो डंपर तो चला गया, कोई बात नहीं। और जेसीबी को लेकर और भी हम खुदाई करने वाले और देखता है क्या मिलता है। अरे अरे देखो गाइस, छोटू और मोटू देखो, यहाँ पे छोटा वाला गड्डी बाहर निकल कर आ गया। अरे भैया कौन सा वाला गड्डी है, जल्दी बाहर निकालो। हाँ छोटू और मोटू देखो, लगता है कोई बड़ा वाला गड्डी तो नहीं है, लेकिन छोटा वाला गड्डी मिल गया। अरे देखो ये कौन सा वाला गड्डी है? अरे लगता है कोई ट्रक वाला डंपर मिल गया। अरे देखो कितना प्यारी लग रहा है, येलो एंड ब्लू कलर का डंपर ट्रक। वाव ये देखो। अरे अरे देखो सबसे पहले हम क्या करने वाले, यहाँ पे डंपर ट्रक को सबसे पहले देखता है चला कर। अरे भैया ये डंपर ट्रक मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे छोटू और मोटू आपस में दोनों झगड़ा कर इस गाड़ी को लेकर। अरे सबसे पहले हम क्या करने वाले, यहाँ पे मोटू के पास तो गाड़ी दे दिया, लेकिन इस बार हम क्या करने वाले, यहाँ पे छोटू के पास रख देता है। इसीलिए हम थोड़ा मिट्टी डाल देता हूँ डंपर ट्रॉली पे और उसके बाद हम छोटू के पास लेकर जाएंगे। अरे अरे देखो ये डंपर तो उल्टा हो गया। अरे भैया जल्दी उठाओ डंपर गड्डी को। हाँ छोटू अब चिंता मत करो, यहाँ पे हम सबसे पहले उठा देता हूँ, उसके बाद हम लोडिंग करना स्टार्ट कर देता है। अरे अरे देखो इतना ज़्यादा लोडिंग हो रहा है, इसीलिए डंपर गाड़ी तो ऊपर से गिर गया। अरे कोई बात नहीं, ये देखो उसके बाद देखो चला कर दिखता है और छोटू भाई के पास रख देता है। अरे भैया थैंक यू मुझे गड्डी देने के लिए। अरे देखो छोटू तुम रख लो यहाँ पे, और मिट्टी को भी अनलोडिंग कर दी यहाँ पे। वाव बहुत बढ़िया गाइस, ये देखो। अरे भैया एक गड्डी मुझे दे दो। अरे मेरे पास तो एक गड्डी है। अरे मोटू आप चिंता मत करो, यहाँ पे जो भी कुछ मिलेगा सबसे पहले मैं तुम दोनों को आपस में बांट दूंगा। गाइस आप लोग वीडियो को फटाफट लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो इसी तरह नया नया इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। गाइस ये देखो जेसीबी यहाँ पे फिर से खुदाई कर रहा है, उसके बाद देखता है क्या मिलता है। वाव बहुत बड़े गाइस, ये देखो यहाँ पे। अरे अरे देखो गाइस, लगता है और एक गड्डी मिल गया। अरे अरे देखो ग्रीन एंड ब्लैक कलर का। अरे देखो गाइस
वाव। अरे भैया कौन सा वाला गड्डी है, जल्दी जल्दी बाहर निकालो और मुझे दे दो। अरे मोटू भाई आप चिंता मत करो, यहाँ पे हम खुदाई करना स्टार्ट कर देता है और जो भी कुछ मिलेगा तुम दोनों को आपस में बांट दूंगा। अरे देखो गाइस, वाव, ये देखो बहुत बढ़िया गाइस, ये तो कोई ऑटो रिक्शा लग रहा है। अरे अरे गाइस सबसे पहले उठाते हैं, उसके बाद देखो इसके अंदर से कितना ज्यादा धूल मिट्टी घुस गया। अरे कोई बात नहीं, ये देखो इसको ऑटो का हम चला कर देखता है। वाव बहुत बढ़िया गाइस, ये देखो सच में चल रहा है। वाव, ये देखो मोटू भाई तुम रख लो गड्डी को। अरे थैंक यू भैया, थैंक यू मुझे गड्डी देने के लिए। अरे देखो, अरे भैया मोटू भाई को क्यों कर दे दिया गड्डी? उसका पास तो 2 गड्डी हो गया, लेकिन मेरे पास तो 1 गड्डी है। अरे छोटू आप चिंता मत करो, यहाँ पे हम और भी मिट्टी को खुदाई करने वाले और देखता है क्या मिलता है। वाव, अरे अरे देखो गाइस, यहाँ पे जेसीबी फिर से खुदाई करना स्टार्ट कर दिया और देखता है कौन सा वाला गड्डी बाहर निकलता है। अरे देखो, वाव, ये देखो गाइस जल्दी जल्दी फटाफट जेसीबी खुदाई कर रहा है, उसके बाद देखता है क्या मिलता है। अरे लगता है कोई और भी गड्डी मिल सकता है। अरे एक क्या मिल गया, रेड कलर का एंड ब्लैक कलर का। अरे अरे देखो कोई गड्डी का ट्रॉली तो नहीं है पीछे वाला। अरे देखो सबसे पहले हम यहाँ पे मिट्टी को अंदर से बाहर निकलता है, उसके बाद देखता है क्या मिल गया। अरे अरे देखो, वाव बहुत बड़े गाइस, ये देखो सबसे पहले इसको हम बाहर निकलता है, उसके बाद ओ गाइस ये देखो उल्टा कर दिया, उसके बाद देखता है इसको चला कर देखता है। अरे ये तो कोई ट्रैक्टर का ट्रॉली मिल गया। वाव बहुत बढ़िया गाइस, ये देखो रेड कलर का कितना प्यारी लग रहा है। देखो वाव, सबसे पहले इस ट्रॉली को हम चला कर देखता है, उसके बाद अरे भैया एक गड्डी मुझे दे दो। अरे नहीं नहीं छोटू, ये गड्डी नहीं है। अरे भैया एक ट्रॉली मुझे दे दो। अरे नहीं भैया मुझे दो। अरे नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे देखो छोटू और मोटू आपस में दोनों झगड़ा कर रहे इस ट्रॉली को लेकर, और हम क्या करने वाले, यहाँ पे ट्रॉली को सबसे पहले चला कर लेकर जाएंगे और उसके बाद देखो छोटू के पास एक गाड़ी है, इसलिए हम छोटू को दे दिया। अरे ये लो छोटू तुम रख लो। अरे भैया छोटू को क्यों दे दिया? मेरे पास तो 2 गड्डी है, लेकिन छोटू का ट्रैक्टर ट्रॉली तो बड़ा लग रहा है। अरे कोई बात नहीं मोटू, आप चिंता मत करो, यहाँ पे हम जेसीबी को लेकर खुदाई करने वाले और उसके बाद जो भी कुछ मिलेगा तुम दोनों को आपस में बांट दूंगा। अरे भैया कोई बात नहीं, आप खुदाई करो और देखो क्या मिलता है। हाँ, अरे अरे देखो एक बड़ा वाला ट्रैक्टर मिल गया। अरे मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है। अरे देखो ग्रीन एंड ब्लू कलर का एंड ब्लैक कलर का एक ट्रैक्टर मिल गया। अरे ये देखो सोनालिका ट्रैक्टर है। अरे भैया ये ट्रैक्टर मुझे दे दो। अरे नहीं भैया मुझे दो। देखो छोटू और मोटू अभी भी बोल रहा है मुझे दे दो मुझे दे दो, लेकिन सबसे पहले इस ट्रैक्टर को हम उठाते हैं, उसके बाद देखता है कौन सा वाला ट्रैक्टर है। वाव, ये देखो कितना बड़ा वाला ट्रैक्टर है। अरे अरे देखो ये तो उल्टा हो पड़ा है। कोई बात नहीं गाइस, ये देखो सबसे पहले उठा दिया, उसके बाद देखो ट्रैक्टर को हम यहाँ पे लेकर जाएंगे और उसके बाद ट्रैक्टर को सबसे पहले चला कर देखता है। अरे देखो कितना प्यारी लग रहा है ट्रैक्टर। अरे अरे देखो ये तो सच में चल रहा है। अरे देखो गड्ढे के पास यहाँ पे देखो खड़े है, लेकिन उठ गया। अरे देखो वाव बहुत बड़े गाइस, ये देखो ट्रैक्टर कितना प्यारी। भैया ये ट्रैक्टर मुझे दे दो। अरे नहीं भैया मुझे दो। नहीं नहीं भैया मुझे दो। अरे देखो गाइस ट्रैक्टर के साथ एक ऑटो रिक्शा भी मिल गया। अरे अरे देखो, वाव ये देखो ग्रीन एंड ब्लैक कलर का एक ऑटो रिक्शा मिल गया। अरे भैया ये ऑटो रिक्शा मुझे दे दो और ट्रैक्टर भी मुझे दे दो। अरे देखो मोटू भाई बोल रहा है 2 गाड़ी मुझे दो, लेकिन हम क्या करने वाले, यहाँ पे ऑटो रिक्शा को मोटू को दे दिया और उसके बाद हम क्या करने वाले, यहाँ पे ट्रैक्टर को छोटू को दे देंगे। अरे गाइस देखो ये क्या हो गया। अरे छोटू को दे दिया। थैंक यू भैया थैंक यू, मुझे ट्रैक्टर देने के लिए थैंक यू। ये देखो अरे भैया ये क्या कर दिया, मेरा तो छोटा छोटा 2 ऑटो है और छोटू के पास कितना सारा गाड़ी हो गया, ये क्या कर दिया भैया। कोई बात नहीं मोटू आप चिंता मत करो, ये लो तुम डंपर को रख लो। अरे भैया डंपर को लेकर मैं क्या करूँ। गाइस आप लोग वीडियो को फटाफट लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू, बाय बाय।